नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रवीण और आप देख रहे हैं टेक प्रवीण यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देखा, आज हम बात करने वाले हैं कि हम अपने मोबाइल पर वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई कॉल करेगा तो आपके पास वीडियो रिंगटोन, दोस्तों ये सब देखकर आपके सभी दोस्त आपके दीवाने हो जाएंगे और वो सभी चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने कैसे किया। तो दोस्तों, है ना कमाल की ट्रिक। तो दोस्तों, वीडियो का प्रोसेस समझने के लिए आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी देखना, क्योंकि दोस्तों आप वीडियो को कहीं से भी स्किप करोगे तो आपको प्रोसेस समझ में नहीं आएगा। और साथ ही दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो कर देना एक लाइक, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। साथ ही अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को दबा दें, ताकि हमसे जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, वीडियो का प्रोसेस बताने के लिए मैं आपको सीधे अपने मोबाइल की डिस्प्ले की तरफ लेके चलता हूं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए चलते हैं अपने मोबाइल की तरफ। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, हम अपने मोबाइल की डिस्प्ले पर आ चुके हैं। सबसे पहले हमें एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। तो दोस्तों, ऐप का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, मैं अपने प्ले स्टोर से जाके उस ऐप को डाउनलोड करता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको सर्च करना होगा लव वीडियो रिंगटोन। तो गाइज, ये यहाँ पर आप 4th नंबर पर देख सकते हैं, लव वीडियो रिंगटोन फॉर इनकमिंग कॉल्स। इस पर हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों, यहाँ से आपको ये ऐप इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले इंस्टॉल करके रखा है, तो मैं यहाँ से डायरेक्ट ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने एक कैसा पेज ओपन होगा। आप नीचे देख सकते हैं वीडियो रिंगटोन, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद सेकंड नंबर पर आप देख सकते हैं वीडियो, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत से वीडियो रिंगटोन मिल जाएंगी, आप इनमें से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही अगर आप गैलरी से वीडियो सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको ऊपर दिख रहा होगा सिलेक्ट फ्रॉम गैलरी, यहाँ से जाकर आप अपनी गैलरी से भी वीडियो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ से एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा, और नीचे आप देख सकते हैं सेलेक्ट थीम, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अगर आप सभी नंबर पर ये रिंगटोन लगाना चाहते हैं, ऑल कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक कीजिए। ऑल कॉन्टैक्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपका वीडियो सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। जब भी आपकी कॉल आएगी तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो में बताए गए प्रोसेस को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन हो रहा तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। साथ ही दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो कर देना एक लाइक। साथ ही अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन पर प्रेस कर दे। तो गाइस, मैं पूर्वी नबी के लिए इजाज़त चाहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।